भाई क्या आपके भी मोबाइल फोन में साउंड प्रॉब्लम हो रहा है? यानी यहाँ पे आवाज नहीं आता है, आवाज आता भी है तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा आवाज आता है, यानी यहाँ पे सीधा का सीधा आवाज यहाँ पे आता ही नहीं है। तो भाई अब आपका प्रॉब्लम यहाँ पे खत्म हो चुका है, क्योंकि आज मैं आपको आपके फोन के अंदर कुछ हिडन सेटिंग करने के लिए बताएंगे। चाहे आपका फोन किसी भी कंपनी का हो भाई, सिर्फ एक बार वो हिडन सेटिंग यहाँ पे कर लेंगे तो मैं आज आपको भाई पूरे 101% पे गारंटी के साथ बोलता हूँ कि आपका ये मोबाइल साउंड प्रॉब्लम जो हो रहा है वो यहाँ पे हमेशा के लिए जड़ से यहाँ पे खत्म हो जाएगा। सिर्फ ये हिडन सेटिंग को कर लेंगे तब। तो अब चलते हैं बिना देर के अपने टॉपिक को मेरे भाई। अब भाई आपको अपने मोबाइल फोन में साउंड प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए, सॉल्व करने के लिए, वो हिडन सेटिंग करने के लिए आपको सबसे पहले ये सेटिंग वाला जो ऐप दिख रहा है इसको इस तरीके से ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद आपको इस तरीके से भाई नीचे आ जाएगा। नीचे आने के बाद सभी के फोन में पे साउंड एंड वाइब्रेशन वाला ऑप्शन मिल जाता है। आप बस भाई इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपको सबसे पहले भाई पहला सेटिंग करने के लिए बताते हैं। अब पहला सेटिंग करने के लिए यहाँ पे साउंड मोड वाला यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे 3 ऑप्शन यहाँ पे मिल रहा है। पहला ऑप्शन दिख रहा है रिंगिंग का, और दूसरा ऑप्शन दिख रहा है वाइब्रेट का, और तीसरा ऑप्शन दिख रहा है साइलेंट मोड का। यानी आप जब भाई यहाँ पे साइलेंट मोड के ऊपर सिलेक्ट करके यहाँ पे छोड़ देते हैं तो आपका आवाज यहाँ पे नहीं आएगा भाई, और आप यहाँ पे वाइब्रेट के ऊपर सिलेक्ट किए हुए छोड़ देते हैं तो आपको यहाँ से भी भाई आवाज नहीं आएगा, सिर्फ आपका मोबाइल यहाँ पे थरथराएगा। तो आपको भाई सिंपल यहाँ पे ये सबसे ऊपर यहाँ पे रिंगिंग वाला ऑप्शन मिलता है, इस ऑप्शन को इस तरीके से भाई सेलेक्ट करके यहाँ पे छोड़ दीजिएगा। उसके बाद आपका आवाज आने वाला प्रॉब्लम यहाँ पे खत्म हो जाएगा भाई। लेकिन भाई अगर इतना से भी करने से आपका आवाज आने वाला प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होता है तो आपको सिंपल भाई यहाँ पे रिंग टोन वाला ऑप्शन मिलता है। आपको सिंपल भाई इस ऑप्शन को इस तरीके से पूरे फुल कर दीजिएगा भाई। फुल करने के बाद आपका अब आवाज आने वाला प्रॉब्लम यहाँ पे 101% यहाँ पे खत्म हो जाएगा। और आपको भाई ये नोटिफिकेशन वाला ऑप्शन को भी इस तरीके से फुल कर दीजिएगा। सभी ऑप्शन को भाई इस तरीके से फुल कर दीजिएगा। तो अगर भाई इतना सब सेटिंग करने के बाद भी आपका आवाज आने वाला प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको सिंपल यहाँ पे इस तरीके से नीचे आ जाएगा। नीचे आने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा है, सबसे इम्पोर्टेंट ये ऑप्शन होने वाला है। कभी कभी ऐसा होता है बहुत सारे भाई यहाँ पे ये ऑप्शन को भाई कई बार अनचोके से या जाने अनजाने में इस ऑप्शन को भाई ऑन कर देते हैं। अगर आप भाई ये ऑप्शन को ऑन कर देंगे तो आपके फोन के ऊपर कॉल, मैसेज, फोन कुछ भी आएगा तो आपको यहाँ पे पता कुछ भी नहीं चलेगा, यानी आवाज यहाँ पे नहीं आएगा। तो आपको सिंपल भाई इस ऑप्शन को इस तरीके से बंद कर दीजिएगा। बंद करने के बाद अब आपका प्रॉब्लम यहाँ पे हमेशा के लिए, सदा के लिए यहाँ पे खत्म हो जाएगा भाई, इतना सेटिंग करने के बाद।